नमस्कार जय माँ पधानी। आज आम आसी भणजा सांगे पुओ को स्कूल रु नबा लगी से दी जण जाक मिसिकी कहले चल जा आम वाटरफल बुली। ठीक अच्छे दुई जण जाकर छुआ मानकर कथा रहिला आम आसिलु वाटरफल बुली। देखु प्रकृति केते सुंदर देखा जाउछि, गछ लता पहाड़ बण ये बहुत ही सुंदर। आपण मैंने भी थरे जगह को आसतु एंजॉय करंतु। देखु छुआ मैंने आमर केते खुशी है कि गछ चारिपटे बुली गले। आपण मैंने भी ये जगह को आसतु भोजी भात करी फैमिली सांगरे एंजॉय करंतु। ये देखु आमर ये झरणा अच्छी आपण मैंने देखी कहले यहाँ कौ जगह देखु इति सुंदर प्रकृति। छुआ मैंने तो आमर एंजॉय कले कुन्नी हाथ पादरे बहुत खेली नाचिकुदी गले। एबे झरणा को बाय बाय करके आम घर को गलु। मो घरे आज पूरी खीरी तरकारी बनई रुटी छुआ मानकर डिमांड थिला जेहेतु आज मो भणजा भाणीजी समस्ते आछंती आम घर को खाइबा ପାଇଁ बहुत ही पसंद करते एगुड़ा आम फैमिली सह एंजॉय कलु। आपण मानक केमिति लागला निश्चिंत कमेंट करेंगे, लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब।